हल्का बांध में से हाँ भाई, ये आज हम लोग आए हैं मलेशिया में। यहाँ पे एक झील है, झील पे आए हुए हैं। ये लोग इसको झील बोलते हैं। करामता सोया का ना। झील के बारे में कुछ बोलो ना। झील कैसी लगी है? झील बहुत गंदी लगी। गंदी है ना। हाँ। जो लोग मलेशिया आते हैं ना, ये पहले इसको ये देखना। हाँ, जो लोग मलेशिया आते हैं ना वो बाग बनाते हैं ना, छुप के आते हैं जो। नहीं, जो बाग बनाते हैं वो एजेंट हाँ मलेशिया। ये देख मलेशिया का वो कराची वाला का, वो नहीं, वो कराची का वो नहर बता। हाँ, ये कराची का नहर है। ये वाला मलेशिया में आगे निकल गई है। और ये मलेशिया का झील है, झील।